নমস্কার ছোট ছোট বাচ্চা, তোমার প্রীতি শুভেচ্ছা ভালোবাসা, তেরে মা বাবা কো প্রণাম। মেরে মেরা নাম করিমুল হক, লেকিন আদমি হমকো আবি পহচানতে হ্যায় বাইক অ্যাম্বুলেন্স দাদা বলকে। এ কাম মাই কিউ করতা হুম, বাইক অ্যাম্বুলেন্স দাদা কিউ হুয়া থোড়া মাই বলুঙ্গা, লেকিন তোমরা খুব ছোট ছোট বাচ্চা, মেরে হিন্দি এতনা আতে নেই, লেকিন জো গলতি হোগা তেরা মা বাবা জেসা বাত করতে হ্যায় উসে হমকো থোড়া মেহরবানি করকে মাফ কিয়েগা, বাত মে আগর ভুল হো জায়েগা তো। তো মে ইয়া আকে বহুত গর্ব করতা হুম যে আজ কলেজ মে বাচ্চা লোক কে সাথ বৈঠা কোই বাত বলুঙ্গা বলকে। তো অ্যাম্বুলেন্স দাদা কিউ হুয়া, মে বহুত গরিব আদমি হুম, টি গার্ডেন মে কাম করতা হুম, আবি কাম করতা হুম মে। তো লেকিন মেরে মা বেমারি হো চুকা হ্যায়, তো মা কা বেমারি হুয়া রাত 11 বাজে হার্ট অ্যাটাক হো গিয়া। বহুত গাঁ মে ঘুষা, বহুত আদমি কা পাস ছুটা ছুটে কে দিয়া, ইধার ঘুমা ইধার ঘুমা, কোই জায়গা গাড়ি নেই মিলা, আর রুপিয়া ভি নেই থা ইতনা, আর গাড়ি থা জিসকা ও গাড়ি নেই দেতা হ্যায়, ক্যা করেগা। এসে ভোর জেসে 3 বাজে 3:30 বাজে হো চুকা, মা ধ্যানও চলা গিয়া, মা নেই থা চলা গিয়া। তো মে তো একটু লড়কা, মা কা সিনা হ্যায় জান্নাত, আমরা ছোটা রাতে হ্যায় ছোটে বাচ্চা কো লেতে হ্যায় জব গোদ মে, মা আগর লেতে হ্যায় হু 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 করকে চুপ রাতে হ্যায়, হাম লোগ লেগা তো রোতা হ্যায়, তো মা কা বুক হ্যায় জান্নাত, তো মা মেরে নেই চলা গিয়া। ঠিক হ্যায়, তো মেরে একটু মন মে সুজবুজ আয়া যে গরিব হোনে কা চলে, মেরে মা কো হসপিটাল পৌঁছা নেই, ক্যা করু মে ক্যা করু, একটু সোচ রাখা। তো একদিন চায় বাগান মে কাম করতে করতে এক লেবার নে গির গিয়া, তো মেরে ডিমাগ মে এসে আয়া ইয়া লেবার কে কেসে হসপিটাল পৌঁছাও। তো ম্যানেজার কে মে বেলা যে স্যার দেখিয়ে এক বান্দা গির গিয়া, উসকো হসপিটাল পৌঁছানাই হ্যায়, তো হমকো বলতে হ্যায় কেসে লে জায়গা, স্যার আপকা মোটরসাইকেল হমকো দিজিয়ে, মে কোই কোশিশ সে উসকে লেকে পাউঙ্গা, বলে হ্যাঁ হ্যাঁ লে যাও। ও বান্দা কো মে পিছে তরফ বৈঠা দিয়া, আপনা গামছা সে বাঁধ লিয়া, উসকো পিছে এক বান্দা কো বৈঠা দিয়া, তুরন্ত উসকো পৌঁছা দিয়া হসপিটাল। ও দিন সে মেরা ডেমাক খোল গিয়া যে আদমি কো কেসা করকে একটু দু চাকা কে অ্যাম্বুলেন্স বানাও। তো মে একটু মোটরসাইকেল লোন পে লিয়া, লোন কা লেনে কা বাদ এঠো আগে পিছে মে বোর্ড লাগাযা, আবি তক মে 5,500 সে জায়দা মরিজ কো হসপিটাল লেকে পুছা মে 5,500। তো দেখিয়ে ইনসান কে সেবা করনা সবচে বড়া ধরম হতা হ্যায়, সবচে বড়া ধরম হতা ইনসান কো সেবা করনা। তো মে যে ইনসান কো সেবা করতা হুম, করতে করতে হো সকতে হ্যায় মেরে ভারত সরকার নে পদ্মশ্রী দিয়া, আমেরিকা সে হামকে কুছ অ্যাওয়ার্ড দেকে গিয়া, সার কালচারাল সোসাইটি অ্যাওয়ার্ড দেকে গিয়া, টিভি চ্যানেল বহুত অ্যাওয়ার্ড দেকে গিয়া, জিতনে অ্যাওয়ার্ড মিলা মেরে কো ও মেরে নেই হ্যায়, মে এক প্লেয়ার হুম, এ উত্তর বঙ্গাল কা লিয়ে তুম লোক কা লিয়ে এ অ্যাওয়ার্ড, মেরে লিয়ে নেই হ্যায়, মে এক প্লেয়ার হুম। তো মে যে কাম করতা হুম, এই কাম মে লেকিন ট্রেনিং নেই হ্যায়, কোই স্কুল নেই হ্যায়, কোই কিতাব নেই হ্যায়, কোই পেড় নাই হ্যায়, ইসকো খরিদ করনে পড়েগি নেই, এ দিল আর মন সে আদমি কো সেবা করনা একটু ধরম হতা হ্যায়। স্বামী বিবেকানন্দ নে বলা যে জীব কো সেবা করো আচ্ছা করকে, জীব কে মানো, এসা নেই যে আমি এসি গাড়ি মে ঘুমা হুম, এসি ঘর মে শোয়া হুম, আপনা বাল বাচ্চা কো আচ্ছা আচ্ছা ড্রেস পেন্দা হুম, ও পুণ্য নেই হোগা, উসমে শূন্য রহেগা, পুণ্য উসি মে হোগা, গাঁও কা কোই গরিব দুঃখী কো কোই একটু কপড়া দে দে, দুদুকো রুটি দে দে, কিছু কো কিতাব নাই এক কিতাব কিন কে দে, এ সে বড়া পুণ্য হতা হ্যায়, এ রহেগি। তো মেরে কহনা হ্যায় এক কাম মে করতা হুম, আজকাল কোই স্টুডেন্ট কো দেখতা হুম, জব 10 তক রাতে বাচ্চা লোক ঠিক রাতে হ্যায়, 11 তক ঠিক রাতে, 12 ঠিক রাতে, জব কলেজ মে যাতে হ্যায়, এ ক্যা হো সকতা হ্যায়, হামলোগ কা রাজনীতি কা দেশ হ্যায়, নানান জাত নানান ধর্ম লেকে হামলোগ চলতে হ্যায়, এক ঝান্ডা উনকো দে দিয়া কোই পার্টি কা হো, প্রিন্সিপাল কো এসা এসা ব্যবহার করতা হ্যায়, প্রিন্সিপাল রোনে লাগ গিয়া, এ ক্যা প্রিন্সিপাল জেসে পাপা মা জেসে এক হি চিজ, উসকো হামনে কলেজ মে যাকে শিখনা হ্যায়, উসকো জ্ঞান লেনা হ্যায়, কিসকে দেশ চালাউ, কোই ডাক্তার বননা হ্যায়, কোই ইঞ্জিনিয়ার বননা হ্যায়, হামলোগ কো হামলোগ ও সূচনা মে আগানে বাড়ানা চাইয়ে, কি থোড়ি সে বাত কে লিয়ে প্রিন্সিপাল সে এতা হো গিয়া, তালা বন্ধ করকে রোনে লাগ গিয়া প্রিন্সিপাল, এসা হোনা নেই চাইয়ে, সবচে বড়া ধরম আতা হ্যায় প্রিন্সিপাল কো মাননা, পাপা মামা কো মাননা, দেশ কা
गरीब दुखी हो सकता है, उन लोग को मानना हम लोग का काम यह है, धर्म यह है। एक कुर्सी के लिए क्यों ऐसा हम करेंगे? किसी का जान लेता है कोई, किसी का पापा नहीं है खून हर जाता है, किसी का बीवी विधवा हो जाता है, क्यों होगा? हम लोग तो देखिए, मैं करीमुल हक, मेरा नाम तो करीमुल हक सब जानते हैं, लेकिन गया साल मैं 21 दुर्गा पूजा का फीता उद्घाटन किया, कटा है मैं, काली पूजा 7 किया, दिया जलाया, अनुकूल ठाकुर का मंदिर 2, इस साल में खोटी पूजा हम 4-5 उद्बोधन किया, गणेश पूजा सिलीगुड़ी में हमें किया, कि करीमुल हक के लिए पूजा पाठ में हमको लेके जाके ऐसा उद्घाटन करता है, तो उत्तर बंगाल तो मैं जात पात देखता ही नहीं, कौन हिंदू और कौन मुसलमान, हम तो ये देखता है खाली इंसान से इंसान, इंसान से इंसान सबसे बड़ा होता है। देखिए जात पात कहाँ नहीं है, स्कूल में नहीं है जात पात, चिकित्सा में जात पात नहीं है, खेलाधूला करता है प्लेयर में जात पात नहीं है, ब्लड में जात पात नहीं है। तो ये चीज हम लोग को एकदम समाज को सुधरना चाहिए, समाज को बनना चाहिए, जो भाई जात पात का सवाल नहीं है, देश कैसे चलेंगी, इंसान को सेवा कैसे बढ़ाएंगे, ये हमको सोचना देना चाहिए। आज जो महापुरुष लोग करके गया है वो जात पात सवाल के करके गया है, नहीं गया लेकिन कुछ बोल के गया, ऐसा नहीं जो भगवानी निवेदिता, मदर टेरेसा, स्वामी विवेकानंद, माइकल मधुसूदन, रविंद्रनाथ ठाकुर, उनको बैनर लेके हम लोग रोड शो कर रहे हैं, कि रोड शो का बात नहीं है बाबू, उन्हें बोला जे मेरे बात को सोचना तुम लोग को दे रहा है, इंसान को सेवा करो मेरे बात को, रोड शो नहीं, हम लोग नहीं करता है। तो वो बात चलते हैं, तो देखिए मैं एक बात कहूंगा, मेरे क्या काम कर रहा हूं, मैं तो गरीब हूं, एक काम करने के लिए दिल चाहिए, पैसा नहीं चाहिए, दिल मन चाहिए। मैं कोढ़ी आदमी को 15 को खाना देता हूं, बुढ़ा बुढ़ी 17 है जिसके बाल बच्चा हुआ नहीं, हुआ तो मर गया है, वो 17 है उसको खाना दे रहा हूं मैं मेडिकल कैंप करता हूं, मैं पुराना कपड़ा उपड़ा लेके गांव गांव में भी देता हूं मैं। ये पूजा का टाइम में बहुत आदमी को कोई ड्रेस मांगा, नूतन ड्रेस पूजा में दूंगा, वो भी करता हूं। मेरा डोनार स्कूल है 6 कोचिंग डोनार स्कूल, ये भी मैं छोटे छोटे बच्चा को ABC के बांग्ला आकार उकार अच्छा करके सीखे, जो भी स्कूल पढ़ाई कर ले कोई हमें दिक्कत नहीं, उसको ट्रेनिंग मिले, वो स्कूल 6 है। मैं 7 लड़की को पढ़ाई करता हूँ, कोई पढ़ता है कॉलेज में, कोई BEd में, कोई सिविल इंजीनियर में, मैं नहीं पढ़ता है, मैं एक पियोन का काम करता हूँ, आदमी दे रहा है वो पैसा मैं उस जगह में फैल रहा हूँ। मैं एक हॉस्पिटल बना रहा हूँ, जो हॉस्पिटल हो रहे हैं बड़ा बड़ा डॉक्टर होता है, लेकिन मैं भी खुद एक डॉक्टर, दो डॉक्टर नहीं, मैं प्रैक्टिशन लिखने वाला डॉक्टर, फर्स्ट एड डॉक्टर, एक्सीडेंट हो जाता है खून बहलाता है, सुआ कैसे देने होगा, सिलाई कैसे करने होगा, बैंडेज कैसे करने होगा मैं खुद जानता हूँ, किसी को ऑक्सीजन देने होगा, सलाइंस किंग को देने होगा वो मैं जानता हूँ, फर्स्ट एड ट्रीटमेंट मैं खुद भी करता हूँ। क्यों करता हूँ? मेरे माँ जो ऐसे करके चला गया, ये मेरा दिमाग में अभी तक घूरने लगा, जो किसी का माँ बहन को मैं बिना ट्रीटमेंट से मरने नहीं दूंगा, मैं कोई कोशिश से उसको भेजूंगा हॉस्पिटल में। तो मेरे ये सोचना है आप लोग को, बच्चा लोग, हम लोग का बहुत आशा आकांक्षा लेके तुम लोग को बाबा माँ पढ़ाई कराता है, लेकिन पढ़ाई में पढ़ के तुम लोग ऐसा मत करो जो देश का क्षति हो जाए, तुम एक अच्छा करके आदमी के आदमी इंसान बनो और देश की सेवा करो। इसी जगह में DM बैठा हुआ है, इसी जगह में साइंटिस्ट बैठा है, इसी जगह में एक कुर्सी में है, अभी मेरे जैसे पद्मश्री मिला, पद्म भूषण मिलने वाला है, तुम लोग को मैं सैल्यूट करता हूँ पापा, तुम लोग ऊपर में चलते रहो, चलते जाओ, मेरे ये कहना है, जोर से कहूंगा, लेकिन मेरे एक कहना है, सबसे बड़ा धर्म पापा माँ बाप को देखना, उनके पास जाके सही सलामत सच्चा बात करना, ये धर्म, स्कूल टीचर कॉलेज टीचर के पास अच्छा व्यवहार देखना, गरीब दुखी को ठीक से देखभाल करना, जो भी होगा पुराना कपड़ा हो, कलम हो, पेन हो, जो भी हो देव, ये पूर्ण सबसे बड़ा धर्म होता है। ये हम लोग की है, ये मेरे देखिए, मेरा जो ये कपड़ा है ना दूसरे का है बाबा, हमें मेरा नहीं है, पेन भी दूसरा दिया है, ये घोड़ी गौतम देव ने दिया, मेरे कुछ नहीं है। अगर धर्म में अगर खोजू धर्म बोल के, ये भी मेरा नहीं है, कोई दान किया ठो बड़ी ठो मेरा नहीं है। तो मेरा क्या चीज है दुनिया में, क्या चीज लेके मैं आया, क्या चीज लेके मैं जाऊंगा शमशान घाट कहीं कब्रस्तान में? नहीं, एक चीज रख के जाऊंगा, स्वामी विवेकानंद ने बोला जो जन्म हुआ मेरा तो एक तो दाग काट के जाएगा, ऐसा दाग रख के जाएगा जो दुनिया इंसान लोग
अगर ये सोचेगा सूझबूझ के काम करेगा, ऐसा कोई काम करके हम नहीं जाएगा जो दुनिया भर लोग मरते के बाद वो गाली दे के जाएगा। मेरा ये कहना है तुम लोग ठीक इंसान का इंसान चलो, बच्चा का बच्चा भविष्य चलो, बहुत आशा आकांक्षा तुम लोग का पास है। और सबसे बड़ा जात को मैं अच्छा मानता हूँ, देश में बहुत जातवाद है बहुत, और जो जात के लिए मैं आज यहाँ आके बैठा हूँ, जो जात के लिए मैं बात करता हूँ, वो जात को मैं एकदम सेलूट शेर के में रखता हूँ। वो है ये जो औरत जात माँ का जात सामने बैठा हुआ, ये लड़की माँ का जात है, औरत लोग है माँ का जात। आज माँ का जात है बोल के हम लोग आया है कोई डीएम कोई इंसान, लेकिन माँ का जात को इज्जत देना चाहिए। सबसे बड़ा धर्म आता है इच्छो माँ को जात की इज्जत दो, माँ का जात को देखभाल करना हम लोग का काम है। ऐसा नहीं माँ का जात को कोई बेइज्जती हो तेरा सामने, अगर कोई माँ का जात तेरा सामने लड़का का सामने अगर बेइज्जती होगा, ये सोच लो जो मेरा माँ का बेइज्जत होता है, मैं जाऊँगा वहाँ लड़ूंगा, मैं यहाँ आगे बढ़ना है मुझे, ये सोचना हमको चाहिए। जो माँ का जात ये माँ नहीं है, अगर सोचो जो माँ सिर्फ माँ नहीं है, लड़की लोग होता औरत लोग एक इंडस्ट्री होता है, इंडस्ट्री फैक्ट्री होता है, इंसान बनाने वाला फैक्ट्री होता है। ये लोग इंडस्ट्री को हम लोग खत्म करेंगे मारेंगे ना सेवा करेंगे, बोलिए सबसे माँ का जात को देखना चाहिए आगे, उसको सम्मान देना चाहिए छोटा चाहे बड़ा। ऐसा नहीं मेरा माँ को जात को बेइज्जती करूँ, ये कौन से भारत होगा। अगर हम लोग सार्क कल्चर में बैठेंगे और ऊंची बात हम लोग कहेंगे, भारत का झंडा जैसे ऊंचे में रहते हैं, माँ का शेर भी ऊंचा रहे, ये हम लोग को शपथ लेना चाहिए, ये मेरे कहना है। और जैसे मैं इतना लेखा पढ़ा नहीं हूँ, मैं जो छोटे छोटे काम करता हूँ बहुत काम में जड़ा हुआ हूँ चलते हैं, देखिए मैं ऐसे कौन इंसान हूँ क्या ऐसे काम करता हूँ, मेरे भी एक बायोपिक फिल्म हो जा रहे हैं रेड चिली प्रोडक्ट से, मेरे बायोपिक हिंदी फिल्म हो जा रहा है। वो फिल्म का अगर पैसा मिले, वो फिल्म का अगर पैसा मिले, मेरे शपथ है वो गाँव का गरीब दुखी लड़की को मैं शादी दे दूंगा। वो पैसा हमको नहीं चाहिए, पैसा मिलेगा गरीब दुखी लड़की को मैं शादी दूंगा वो पैसा से, मैं देखता हूँ। देखिए मेरे किताब लिख के आता है, किताब देखिए एक किताब लिखता है वो दिल्ली से बोर्ड से चलाएगा, किताब इतिहास में आएगा। इतिहास हम लोग को बनाना चाहिए, इतिहास जो करके गया है उन लोग बोला हम लोग इतिहास को पढ़ के तुम लोग और इतिहास तैयारी करो, ऐसा इतिहास हम लोग नहीं बनाएगा। देश में खतरा है, गाँव में खतरा है, फैमिली में खतरा है, ऐसा इतिहास बनाऊंगा जो ऊपर में अल्लाह भगवान ईश्वर भी खुश रहे, इंसान भी खुश रहे, और वो इतिहास पढ़ के आगे जो आने वाला बच्चा लोग आएगा वो पढ़ के देश चलाएगा, मेरे कहना है ये। तो कोई बात नहीं है, आज मेरे जैसे इतना शिक्षित नहीं है, अमेरिका फोन करता है मुझको, इंग्लैंड से फोन करता है, दुबई से फोन करता है, घाना कहाँ है मेरा मालूम नहीं है, इतनी इंग्लिश टॉकिंग मेरा आता ही नहीं, क्या बोलता है, थोड़ा सा इंग्लिश मैं सीख लिया कोई जगह में बात करना है तो बोलते हेलो करीमुल हक, मुझे यस करीमुल हक बाइक एम्बुलेंस दादा आई एम इंडियन मैन बोल दिया, माय टॉकिंग हिंदी एंड बंगाली नॉट फुट टू टॉकिंग इंग्लिश एक बोल देता है बस, उसमें उसको मालूम आए क्या ना आए हम बोल देता है इतने तक। क्यों मेरे को लोग कुछ बोलने मांगता है लेकिन पढ़े नहीं है, तो विद्या सबसे बड़ा धर्म में बोलता है, ये धर्म में संस्कृति में बोलता है, विद्यां सर्वत्र गुच्छते माता पिता सर्वत्र पूज्यते नाम जगै सर्वत्र सत्त देव देवता सर्वशक्ति रूपे नमस्त सही नमस्त सही नमस्त सही ओम शांति ओम शांति। ये जो विद्या है आज विद्या है बोल के ये लोग घूल रहे हैं, और यहां भी बोला विद्यां सर्वत्र गुच्छते माता पिता सर्वत्र पूज्यते, माँ बाबा को भी सेवा करने वाला। अगर हम लोग नाम यज्ञ कर रहे हैं, हरे कृष्ण नाम हो अल्लाह का नाम हो नबी का नाम हो जो भी नाम यज्ञ करता है वो सत्य है। आज देव देवता शक्ति है बोल के देश चलता है तो शक्ति देव देवता क्यों हम लोग पूजा पाठ करता है, मृत्यु का डर के लिए, मृत्यु का डर के लिए। तो मैं कहूंगा ये बात, धर्म भी ठीक रखना चाहिए, जो भी धर्म होता है अलग अलग धर्म होता है, लेकिन तो एक चीज में जाएंगे ना मरेंगे तो एक, वो तो हिंदू बोल के नहीं मरेगा, मुसलमान लोग के नहीं मरेगा, क्रिश्चियन बोल के नहीं मरेगा, मरेगा वह धर्म, और जिंदा होगा जन्म होगा वो भी धर्म, दो धर्म है एक मृत्यु एक जिंदा जन्म। और बाकी जो हम लोग यहाँ रिहर्सल बना रहे हैं, अभी मैं यहाँ आप लोग के यहाँ चीफ गेस्ट हो गया ना, अगर यहाँ से चला जाऊंगा घर में मैं करमूल हक, यह धर्म तो हम लोग यहाँ बनाता है पृथ्वी में,
नाम यहाँ रखा है, लेकिन धर्म है जन्म हुआ और मृत्यु हुआ, ये मेरा धर्म है। धर्म उससे बड़ा धर्म नहीं होता है। हम लोग बना हुआ धर्म से खून होता है, खराबी होता है, देखभाल नहीं करता है, लूटपाट करता है, ये कोई धर्म नहीं है। धर्म एक इंसान हो के जन्म हुआ और इंसान हो के मैं मृत्यु हुआ, नफरत की दुनिया छोड़ के चलूंगा अपना दुनिया। ये नफरत की दुनिया, इसमें क्या है? यात्रा मंच है ये, पृथ्वी एक यात्रा मंच है। अभी मैं रिहर्सल दिया हूँ, क्या मैं राजा हो गया? यहाँ तुम लोग के सामने राजा बन गया ना, अब यहाँ से उतर जाऊंगा तो मैं करमूल हो जाऊंगा। उसके बाद क्या, करमूल मर गया है, वो मुद्दा डेड बॉडी लेके जा रहे हैं, उसके बाद क्या दफना गया, नाम खत्म हो गया। लेकिन जो बात किया मैं, ये बात तुम लोग का याद रह गया, ओ फैलना मर गया, ऐसा सब बात बोल के गया। तो हम कहना है ऐसा सोच बुझ के अच्छा करके लिखा पढ़ाई करो। कोई पिता ना मछली किनने गया है, मछली नहीं खाया, लड़का को ट्यूशनी का पैसा देने पड़ेगा, ट्यूशनी का पैसा देने पड़ेगा। कोई लड़का को हमको ड्यूटी देने पड़ेगा, ये पैसा बहुत काम में लगाओ। चलो मेरे ये कहना है, और तेरा पापा माँ को मेरा प्रणाम दीजिए, अच्छा रहिए, मैं भी आशीर्वाद करूंगा। इसमें बहुत सारे बड़ा बड़ा लोग बैठा है, डीएम, एडीएम, एसपी, डीएसपी बैठा हुआ, तुम लोग को मैं सैल्यूट करता हूँ। मेरे बेटे जैसे, मेरे लड़का जैसे, मेरे पापा जैसे, अच्छा रहो तुम लोग, अच्छा बढ़ाओ, भारत का नाम उज्जवल करो। नमस्कार।